Good morning, children. Children, open your book. English book, page number 29. ओके बेटा, सब पेज नंबर 29 ओपन कीजिए. Yes. Today I am going to teach consonants brands tra, pra and cla sound. Okay beta. In previous work I had already taught you about these sounds of word kra, dra, fra. Okay, and I had already done it notebook. Okay, आपको नोटबुक में भी मैम ने साउंड्स ऑफ वर्ड क्र, ड्र एंड फ्र और बेटा आपका ट्र साउंड वर्ड भी आपको कंप्लीट करा दिया है मैम ने. ओके, नाउ फिर भी मैम आपको एक बार और रिपीट करा रहे हैं. ट्र साउंड, प्र एंड क्ल. ओके, सो पुट द फिंगर इन योर बुक. सब अपनी बुक में फिंगर रखेंगे. ओके बेटा. टी आर, ट्र, इस साउंड को बोलते हैं ट्र. ट्र, ए वाई, ट्रे. ना लुक एट द पिक्चर. पिक्चर में ट्रे की पिक्चर बनी हुई है ना. ट्र, ट्र, ए आई एन, ट्रेन. ना लुक एट द पिक्चर. यस, ट्रेन तो आप सबको पता होगा. ट्र, ए प, ए पी, ट्र ऐप, ट्रैप. ट्रैप मीन्स होता है जाल. ओके, ट्रैप मीन्स जाल. पिक्चर में भी शो रखा है. टी आर, ट्र, ट्र एम, ट्रैम, ट्र एम, ट्रैम. हाँ, लुक एट द पिक्चर. बेटा बिग बिग सिटीज़ में क्या होता है, पर इस टाइप की पटरीज बनी होती है. जो बिग सिटीज़ में क्या होता है बेटा, इस टाइप का बना होता है, उन पर पटरीज होती है ना, तो उसको हम ट्रेम बोलते हैं. वो स्पेशली किसके लिए होता है कि बसेस के लिए, कार्स के लिए. ओके, ट्रैम. नेक्स्ट, ट्र यू सी के, ट्र अक, ट्र अक, ट्रक. लुक एट द पिक्चर. ट्र इक, आई सी के, इक, ट्र इक, ट्रिक. ट्रिक मीन्स होता है जैसे वो होते हैं ना बेटा, यस बेटा, मैजिशियन होते हैं ना, वो जादू दिखाते हैं, मैजिक. तो उनके पास ट्रिक होती है, जैसे वो कुछ भी कभी फ्लावर बना देते हैं रेबन का. ओके, तो इस टाइप इसको बोलते हैं ट्रिक. नाउ सेकंड साउंड्स ऑफ वर्ड प्र, पी आर, प्र. प्र ए, प्रे, प्रे. मैम आपको मॉर्निंग में बोलते हैं ना, जॉइन योर पोएम एंड प्रे स्टार्ट करते हैं. ओके, तो प्रे. प्रे मीन्स होती है प्रार्थना. प्र एस, प्र एस, प्रेस, प्रेस करना, दबाना. ओके. प्र इंट, प्रिंट, प्र इंट, प्रिंट. नाउ लुक एट द प्रिंट बोलते हैं बेटा थम, थम प्रिंट देना, ऐसे थम का. अब हम वो पैड में ऐसे डिप करते हैं और थम का प्रिंट देते हैं. ओके. प्र, प्र आइज, प्र आई जेड ई, प्राइज, प्राइज. ओके, आप जब भी कुछ गेम्स वगैरह खेलते हैं ना, तो आपको प्राइज़ मिलता है, तो उसको आप जीत जाते हो तो आप बोलते हैं मैम, मम्मा आई एम विन. ओके, मुझे क्या मिला है, लुक एट द पिक्चर. प्राइज में प्राइज मिला हुआ है ना बेटा. यस. प्र एम, प्र एम, प्रैम, प्रैम. लुक एट द पिक्चर. पिक्चर प्रैम, प्रैम बना हुआ है. इसमें बेटा छोटे बेबी होते हैं ना, तो उनको जैसे घुमाने ले जाते हैं. ओके, उसको बोलते हैं प्रैम. प्र ओम, प्र ओम, प्रॉम हो एक डांस होता है, बट वो स्पेशली जब फेयरवेल्स होती है बेटा, उसके उस टाइम पे, यस, पार्टी होती है ना, तो स्पेशली वो उसमें डांस करेंगे, तो उसको बोलते हैं प्रॉम. ओके बेटा. नेक्स्ट, साउंड ऑफ, जब बच्चे 10th में चले जाते हैं तो उनको फेयरवेल पार्टी दी जाती है. ओके, तो उनके म्यूज़िक उस डांस, जब डांस करते हैं बच्चे, तो उसको बोलते हैं प्रॉम. क्या बोलते हैं, प्रॉम. नाउ नेक्स्ट साउंड ऑफ वर्ड्स सी एल, तो हम क्या बोलेंगे बेटा, क्ल, क्ल. ओके, मैम के साथ बोलिए, स्पीक विथ मी. यस, क्ल, क्ल ऐप, क्लैप,
ओके, मैम आपको बोलते हैं ना क्लैपिंग कीजिए, तो क्लैप, क्ल इप, क्लिप। ओके, नाउ लुक एट द पिक्चर, पिक्चर में बनी हुई ना बेटा क्लिप। क्ल आस, क्लास, ये तो आपको पता ही होगा। ओके, मॉर्निंग में अपनी क्लास अटेंड करते हो। यस, क्ल ऑक, क्लॉक, क्लॉक मीन्स क्या होती है, वॉच। क्लॉक, क्लॉक बेटा वॉल में लगे थे दीवार में, उसको हम क्लॉक बोलते हैं। ओके, ना जैसे ये आपको पिक्चर में शो हो रहा है ना क्लॉक, यस, एंड वॉच हम जो हैंड पे पहनते हैं। ओके बेटा, क्ल आउट, क्लाउड, क्ल आउट, क्लाउड, क्लाउड मीन्स बादल। ओके, नेक्स्ट क्ल ऑन, क्ल OWN, ऑन, क्लॉन, क्लॉन बोलते हैं जोकर को, जोकर। ओके, लुक एट द पिक्चर, पिक्चर में बना हुआ है ना जोकर। यस, यस बेटा, अब आप अपनी नोटबुक ओपन कीजिए। यस, ओके, नाउ विच डे इज टुडे, वेडनेसडे, क्लास वर्क, डेट 13/10/2021, साउंड ऑफ वर्ड्स प्र। तो मैम ने आपको पहले ट्र साउंड के लिखवा दिए हैं, तो आज हम प्र साउंड ऑफ वर्ड्स एंड क्ल साउंड ऑफ वर्ड्स करेंगे। ओके बेटा, लिखेंगे ना। फर्स्ट आपकी बुक से लिख रहे हैं मैम, PR, प्र प्लस AY, ए, प्र ए, प्रे। Pray. Now next sound of words press, PR, pra plus S equal press. Pra plus ink, sorry, int, IN. लुक एट नोटबुक, प्र, अपनी बुक में भी देखिए बेटा, INT, प्र इंट, प्रिंट, प्रिंट। Now next, prize, pra plus IZE equal prize, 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 prize. Next, am, pram, pram, pram. Next, om, prom, prom, prom. ओके बेटा, प्र ऑम प्रॉम, बेटा प्रैंक भी होता है, प्रैंक मीन्स होता है मजाक करना। ओके, यस। नेक्स्ट साउंड ऑफ वर्ड्स क्ल, आपकी बुक में ही है, लुक एट योर बुक। क्ल ऐप, क्ल ऐप, क्लैप, क्ल इप, क्ल इप, क्लिप, क्ल इप क्या हुआ बेटा, क्लिप। मैम ने साउंड आधे आधे साउंड्स करके फिर एक साउंड बनाया क्लिप, एक वर्ड्स। ओके, क्ल
प्लस आस, क्लास। आप बोलते हो ना आई स्टडी इन क्लास केजी। नेक्स्ट क्ल ऑक, क्ल ऑक, क्लॉक, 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 CLOCK, क्लॉक। नेक्स्ट साउंड ऑफ वर्ड क्ल प्लस OUD, क्ल आउट, क्लाउड, CLOUD, क्लाउड। नेक्स्ट वर्ड क्ल प्लस ऑन, क्लोन, क्ल ऑन, क्लोन। ओके बेटा, यस, आप ऐसे ही रीड करेंगे। ओके, थैंक यू।